अल्टरनेटर बेल्ट। अब बेल्ट का कंडीशन देख लो किस तरह से बेल्ट का कंडीशन है। बेल्ट टूटने पे आपके दो नुकसान होंगे। फर्स्ट, स्टीयरिंग हार्ड हो जाएगी, दूसरा ब्रेक नहीं लगेगी। ये दोनों क्यों, ये भी मैं बताता हूं। ये बेल्ट खोलने की जो प्रोसेस है आप इसे देख के समझ लें किस तरह से बेल्ट को मैं खोल के बाहर कर रहा हूं। अब ये बताता हूं कि ब्रेक और स्टीयरिंग हार्ड इसलिए हो जाता है क्योंकि आपके पावर स्टीयरिंग के जो मोटर हैं वो इस बेल्ट में लगे हुए रहते हैं और अल्टरनेटर के पीछे वैक्यूम लगा हुआ रहता है जो आपको ब्रेक के साथ कनेक्ट रहता है। ठीक है, तो बेल्ट को निकाल के मैं दिखाता हूं, देख लो आप कितनी डैमेज है। इसी तरह ये अपने दुकान तक आ गया, मैंने इसको रिप्लेस कर दिया और इसके पुल्ली के जो सिस्टम है वो मैं बता देता हूं। पुल्ली को अगर आप टाइट करोगे तो बेल्ट लूज होगा और लूज करोगे तो बेल्ट टाइट होगा।